अरे मैं इसकी बैग चुरा लेता हूँ, चलो। अरे बाप रे, चोर चोर, बैग ले गया मेरी। अरे दीदी तुम टेंशन मत लो, मैं चोर को पकड़ता हूँ। अरे हाँ पकड़ो। अरे यार इन तीनों में से चोर कहाँ होगा? पहले गाड़ी पर देखता हूँ। अरे यार ये तो डॉक्टर है। चलो यार दूसरे गाड़ी में देखता हूँ। अरे यार ये तो फैमिली है। तीसरे गाड़ी में देखता हूँ। लेकिन वो देखने से पहले दोस्तों, तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो के एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वो चोर तू पकड़ा गया। अरे मेरी बैग दे दो। चोर कहीं के, अब तू जेल में चल।